required. Clear? Yes. Sure. Now we are trying to do questions or understand scenario of that kind of analogy where duniyadari ka gyan will not be that much required. Got it? Sure. Fine. So the duniyadari ka gyan in a sundar word is called verbal. Okay. So there are two types of analogies as we have discussed about: verbal analogies and non-verbal. We have discussed about which one? Verbal. We are done with verbal. Now we are going to do which one? Non-verbal. Right or not? We will the non-verbal. Yes, shah. फिर पढ़े सर आज तो ब्लड रिलेशन पढ़ना था ना शायद तक नहीं वेंसडे को ब्लड रिलेशन पढ़ना था बेटा ओके सर है ना ठीक है तो अब जो वेंसडे को क्लास नहीं हुई है वो नेक्स्ट सर ठीक है ना वील डू नॉट वरी तुमको ये चिंता है क्या डू यू गाइस हैव वरी कि अरे ये आदमी सिलेबस खत्म करवाएगा कि नहीं Do you have that worry? No, no sir. Done. Aram. Socha hi mat karo. Do not utilize sir, the Rohit scam sir ki class kab hogi? Kiski? Rohit sir ki kyunki bahut din se nahi. Na, you guys are missing him. I was telling him, yaar, people got bored out of me. I'll take class. He was like, mere ko abhi nahi lena hai class. I have scheduled on Wednesday. Now there is no class on Wednesday. So it will not will happen. So we are not bored of you. Yes. Sure. Are you ready? Get bored with you. Okay. Thank you very much. Thanks a lot. I understand that this is a lie in the early morning hours, but it's okay to have that. Not a problem. Sure. No. चलो आगे बढ़ेंगे क्लियर अभी मैं स्क्रीन शेयर करूंगा वी विल बी स्टडीइंग अबाउट समथिंग व्हिच इज नॉन वर्बल व्हाट वी कॉल इट एज एनालॉजी राइट और नॉट बहुत कुछ भरा भरा सा है स्क्रीन पर तो लेट इट बी अब हम शेयर करने वाले हैं हमारी स्क्रीन So guys, वैसे do not be in any confusion that on Friday, okay, clear? There will be any class? No, there is not going to be any class. Point one on Friday as well. Okay, no confusion, nothing, no discussion on it as well. Second Saturday mock test will be there. Okay, there is no change in the plan of mock test. Clear? So everyone say yes. Say yes. So, sir, in the mock test, this analogy will be only added, is it? Yeah, well, analogy will be the only thing which will get added, okay? Sure? But all the other topics will keep on coming. You know it, the pattern, right? You might have realized now. Okay, ye banda kya hai? Sare topics se puchta hai, right or not? Sir, the marks badhenge ki utne same rahenge? Kyo, marks kaise badh jayenge? 50 क्वेश्चन का ही आएगा पेपर विल बी ऑफ 50 क्वेश्चंस ओके सो सर आई हैव टू डाउट्स सर आई हैव सेंडेड इट इन द चैट हां या प्लीज सर प्लीज टेल दोस क्वेश्चंस आंसर हां नो प्रॉब्लम बेटा नो प्रॉब्लम व्हाट आर द क्वेश्चंस सेंड मी आई विल टेल किसी ने कुछ भेजा ही नहीं कहां से पढूं यू आर टाइपिंग और व्हाट सर आई हैव ऑलरेडी सेंट इट एक्चुअली गॉन अप आई एम जस्ट कॉपीइंग इट ओ ठीक है क्वेश्चन नंबर 1 एस टी एन डी आर डी टी एच टाइप राइट इज दैट वन यस
right? Okay, cool. Not at all a problem. Not at all a problem. Chal. Okay, पहले ना हम लोग के उस दिन के कुछ यार वर्बल के क्वेश्चन बच गए थे. Would you be interested to do them? Yes, sir. है ना? वर्बल के थोड़े बच गए, वो खत्म कर लेते हैं, फिर आगे नॉर्मल वर्बल पे जाते हैं, है ना? I was uploading the PPT just now, I realized. Okay, and this doubt as well, right? चल, very good. So here's the screen getting shared with you, 1, 2, and 57. Visible? Yes, sir. So, sir. We did till here, right or not? Yes, sir. Yeah. Chalo. Aage jayenge. What is it? Hmm. 335, 216, 987, उसके बाद 868 रीजन बताएं भाई आदिश, इफ यू कैन अनम्यूट एंड टेल द रीजन. सर अकॉर्डिंग टू मी इफ वी माइनस 335 माइनस 216 सो वी विल गेट 119. सो सर इफ वी विल माइनस 987 माइनस 119 सो द आंसर इज 868. सो 987 minus 119 is also 868, which is there in the option, hence, right? As no pre-assumption is wrong, you can go with it. Very good. So, see, you could have also decided to add them, but if you will add the same thing here, right or not, you will not get an answer. Clear or not? So, see, please understand. Difference is a measure of trend. Addition is not. Understanding? In order to understand the trend, difference works, subtraction works. Clear? Addition doesn't work. In general, okay, it may be a particular case there, it might can operate, but there also difference will be working better. Okay, yeah, someone was stating something about options or something. Yeah, sir, if in this case addition was the answer, then the option should be greater than 987. Yeah, exactly, very good. So, but fir bhi dekho, dhyan se suno, understand that addition se kya answer milega. Addition, anything added with this 987 cannot be equal to what is the addition of 335 and 216. Na? They are anyway smaller, right? Right. That's why I stated that line. Very good. Next. And before that, wo doubt pucha tha apne ek dost ne, Tanmay ne, I guess, right? Badhiya. Theek hai, main wo doubt yahan screen pe likh raha hu so that we can discuss about it. So, niche se shuru karte hain. क्लियर. क्वेश्चन नंबर टू का सीरीज है यू आर वाई एन यू एस आर टी एच ए आर एस. क्लियर. शो. अरे बहुत बड़ी सीरीज है यार ये तो. टी ई आर यू आर एन एन यू एस. फिर से NUS आ गया, दो बार NUS आया. ठीक है. UNE तो इसके बाद क्या आएगा?
Can you explain what you have written here? See, so it's a series starting from this number and ending here, but you have to tell what will come as the next character. It's a set of three letters. Okay, first one is URY, second one is NUS, third one is RTHARS. Okay, and likewise, TERURNNUSUNE. So now what will be the next one? There aren't any options given. Right, Tanmay? ओके अगर है तो विल बी हेल्पफुल बिकॉज सी दे हैव टू यूटिलाइज द ब्रेन ना क्या यहीं से ट्रेंड एनालाइज करके वील क्रिएट द करेक्ट आंसर डायरेक्टली Yes. Guys, anyone using brain? Dekho, options aa gaye. Options are UTO or UFO or NET or FSO. Logic, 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 logic. UTO by Yash Kumar. Why? You can unmute also, yes? Do not worry. First question option. Okay, then that will be utilized. Yes. Are yes answered. Other can also answer. Do not worry, bachche. कोई कुछ नहीं बोल रहा चलो मैं बात करना शुरू करूं yes, है ना लॉजिक तो बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा पहली बात तो यह है कि ऐसे क्वेश्चन जो है ना ठीक है नहीं आएंगे एनटीएससी में रीजन बताता हूं इसका दिस इज नॉट अ लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन बेटा इट्स अ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन ठीक है क्लियर Sure. It's a memory based question. Kaise? Batao. Tanmay, question number one. What is the source of the question? Bataunga. Jab solution bataunga, samajh mein jayega. Tanmay, what is the source of the question? Very good, Yash.
सोर्स कहां से मिला बेटा, क्वेश्चन कहां एनकाउंटर हुआ आपको? देखो हर प्रकार के एग्जाम के लेवल होते हैं, ठीक है। यश को क्लिक हो गया। कौन सी लॉजिकल रीजनिंग बुक है? गलत बुक रेफर कर रहे हो, रीजन बता दो। ठीक है, देखो लॉजिकल रीजनिंग इज अप्लाइड फॉर डिफरेंट पीपल। ओके, स्विच ऑफ योर कैप्स लॉक, कैप्स लॉक को बंद कर लो आराम से। ठीक है, वी आर टॉकिंग, डू नॉट वरी ऑन दैट। सी, as I have told you, or on the day one we have had a discussion, this logical reasoning which you are approaching for NTSC will not just be of utility for NTSC beta, in future when you want to become an IAS IPS officer or any kind of officer in the government of India, you will have to counter exams. In all the exams, logical reasoning will be an integral part. So you go and want to be a scientist in ISRO and all, logical reasoning will be an integral part. You go and want to be at a good managerial position or want to pursue MBA from the best institutions of the nation, IIMs, there exists an exam called as CAT. Okay, sure, fine. Sure, yeah, so there you will go for these kind of exams. So at different level of your age, the application of your aptitude will be different. So clear? And instead of calling this question as a aptitude question, beta, ye puzzle hai. Ye question nahi hai. Clear? Ye puzzle hai. Ye question nahi hai, beta. Okay? And understand, in your logical reasoning, puzzles are not logical reasoning. Clear? Sure. So this is a puzzle. अब puzzle का answer क्या है भाई? So अगर आप बहुत ध्यान से देखते हो तो आपको मिलेगा Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Uranus, Neptune and Pluto type. Yes or no? Yes sir. Sure. ठीक है? जुपिटर के बाद सैटर्न आएगा, सैटर्न के बाद यूरेनस आएगा, उसके बाद नेपच्यून आएगा, तो उसके बाद आना चाहिए प्लूटो, और प्लूटो में होता है लेटर नंबर 1 यूटीओ। ठीक है, तो ये पजल है, ठीक, कुछ नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं, सिर्फ पजल। ठीक है, शो और ये पजल हर साल की है। ठीक है, so please the see logical reasoning padhane ka koi zarurat nahi hota actually, and I am witnessing it very well with you guys, all of you are answering in a very very good time bandwidth. Okay, koi bhi late nahi karta, sab time pe answer dete, right? So the only thing is to stop you getting or putting a needless effort. Theek hai, zarurat hi nahi hai jis effort ki, usko karne se kya matlab. To isliye solve as many questions as possible, but from a, what we call it as a synthesized content, jise NTSC ke liye hi likha gaya, usse solve karo, aaram se zyada help milegi. Theek hai? So puzzles karne mein maza nahi hai. Karo, that they are good, excellent. Dekho, abhi aapko ek reasoning ka tarika mil gaya, aur aise bhi soch sakte hai yaar, right? So do not worry. Iska answer bravo, many people had given. Yes or no? This the question which is on screen. Sure. And always see, this does not mean that whenever you encounter doubt, you have to first think, ye mere syllabus ka hai ya nahi. Please. Wo aap mere pe chhod do, after looking at the doubt to tell whether it is within your syllabus or not. But I'll promisingly explain it. Kitna bhi difficult question hoga bache, I'll always promise to explain it. Okay? Sure. But main uske parallel mein ye bhi bataunga aapko ki whether that question was actually required or not. Very good, very good, very good. For this question, many people had answered bravo. Any doubt? No, sir. Badiya, sundar. Clear? P, Q, A, B, S, T. So, F, G, A, B. Yes or no? Clear? Good. Next.
coded language again. तेजी से आंसर आया भाई डेल्टा. अरे शाबाश शाबाश शाबाश. एवरीवन एनीवन एनी रिक्वायरमेंट ऑफ क्लैरिटी? No, no, sir. So, pakka, everyone good, very good. Nothing but one step you are moving like this. Y, Z, A, B. So, O, yes or no? Clear? Yes, sir. Yaar, bete, delta answer kyun aa raha hai? सर हम उसकी सीक्वेंस अगर पीछे से लिखेंगे तो कैंसिल ही हो जाएगा बिकॉज टोटल में सिक्स लेटर्स है. हाँ, पहली बात तो ये हो गई कि ये चार्ली तो है नहीं, ये तो क्लियर हो गया. नाउ व्हेन यू आर गोइंग सी फ्रॉम फर्स्ट लेटर ऑफ द कोडेड लैंग्वेज यू हैव टू मूव फॉरवर्ड राइट और नॉट. तो फ्रॉम ओ आई मूव फॉरवर्ड आई गेट पी क्यू आर. तो पहला लेटर आर होना चाहिए. देन द सेकंड लेटर सर अगर जेड को देखें तो जेड सर वैसा नहीं हो रहा सर. वही ये एग्जैक्टली यही सुनना है यही जो आप बोल रहे हो ना. बढ़िया आराम से एक एक करके बोलो. देयर वाज अ वॉइस फ्रॉम अ गर्ल लेट्स स्टार्ट इट. So, अगर मैं आर को अभी एज ऑफ नाउ आई हैव एन ऑप्शन ऑफ आर राइट और नॉट क्लियर. नाउ आई एम एग्जामिनिंग जेड. सेकेंड लेटर मूव्स फॉरवर्ड एल एम एन ओ. सो जेड से आई विल मूव फॉरवर्ड. इट विल बी जेड ए बी सी. आर के बाद सी नहीं है तो ये तो गड़बड़ हो गया. ये सुनो दैट मीन माई अप्रोच इज रॉन्ग. नाउ वॉट शुड आई डू? Sir, we can write A as Z, B as Y, C as X. So you will analyze that, understand that. What I'll tell, see, analyze. You are analyzing that it is not about the ranking, rather the odd or even position, right? The one which is at the clear. So, see, this is having seven letters. Sir, wo odd. पीछे से 12th नंबर पे है तो सर आगे से 12th नंबर पे एल है इसलिए एल होगा. बहुत ज्यादा सुंदर. वेरी गुड. फिर जी है तो जी के लिए ए ले लेंगे. आंसर एफ के लिए देन वी विल टेक यू सो वी फिगर आउट दैट लॉन्चेस. और सर जेड जो पीछे से फर्स्ट नंबर पे है तो आगे से फर्स्ट नंबर पे ए है इसलिए ए सेकंड वर्ड ए सर ऐसे करके निकालेंगे. एग्जैक्टली दैट्स द सेकंड लॉजिक. वेरी गुड करेक्ट. So, पहले हम लोग शिफ्टिंग को ट्राई करते हैं और फिर हम लोग क्या ट्राई करते हैं पोजीशनिंग को. बहुत सुंदर. एंड द रियल आंसर एक्चुअली इज डेल्टा व्हिच वाज करेक्ट जस्ट इन ऑर्डर टू डिस्कस. ओके एनीवन इन द क्लास हु इज हैविंग एनी डाउट? अभी क्लियर हो गया फॉर एवरीवन? सर कैन यू एक्सप्लेन अगेन? देखो हमारे दोस्तों ने पहले क्या किया जैसे मैंने क्या किया कि आई काउंटेड ऑन द शिफ्ट इन पोजिशन. दो दो का शिफ्ट था. यस और नो? ओके विद दैट वी फाउंड दैट फर्स्ट लेटर शुड बी आर बट द सेकंड लेटर इज नॉट मैचिंग सो दैट इज नॉट अ करेक्ट अप्रोच. वी रियलाइज्ड इट. देन वी थॉट अच्छा अभी और क्या हो सकता है. तो लुकिंग एट द अदर कैरेक्टर्स वी फाउंड कि यार ये वाई जो है वो पीछे से दूसरा है. यस और नो? सो आगे से दूसरा इज बी राइट और नॉट? ओ इज पीछे से 12th. So, आगे से 12th is L. Got it? Yes, sir. समझ. Sure? Like that. Clear. Sure? So, like that, all characters here also place the option. Very good. Sundar. Next. Both are you, what we call it as coded languages only. Both characters are virtual words. Charlie. Very good. Very good, bhai. Charlie's, many Charlie's are coming.
सर प्लस 8 हो रहा है. वेरी सुंदर, वेरी वेरी सुंदर, वेरी वेरी सुंदर. सो आई गेस रोहित माइट हैव टोल्ड यू अबाउट दिस लेटर, राइट और नॉट? इफ यू इजीली वांट टू रिमेंबर द रैंक ऑफ सर, रोहित सर डिडंट टेल अस, वी नो. नो, ये रोहित ने तुमको पहले दिन पढ़ाया होगा ना सीक्वेंस एंड ऑल, और बाय एनी सोर्स यू नो दिस लेटर, राइट और नॉट? 5, 10, 15, 20, 25, राइट और नॉट? सो दैट्स द इजीएस्ट वे ऑफ रिमेंबरिंग द रैंक्स ऑफ द वर्ड्स. So, very good, very, very good. Shabash. So, the answer is Charlie. Good. Next. Coded again. Virtual words. Okay, Shriyans, ijoti is a simple word to remember the ranks of the words, letters actually. Okay, so E for 5, J is the rank of 10th letter. Okay, O is the rank of 15th letter. T is the rank of 20th letter and Y is the rank of 25th letter. Got it? Sure. तो उससे क्या होता है कि हमें पांच पांच के सेट में याद है. मान लो थोड़ा बहुत भूल गए तो पढ़ के निकाल लेंगे. जैसे L का भूल गए तो J के बाद आता है KL. ठीक है, तो 11 12वें पे आ जाएगा यार. ठीक है, sure, good. So here the अच्छा, ओके, ये वाला हुआ, ये वाला हो गया, ये वाला कर दे, राइट? या प्लस 9, वेरी गुड, स्ट्रेट. यस सर, प्लस 9 हो गया है ना. सो वी कैन अंडरस्टैंड दैट. सी, बी सी डी के एल एम ई एफ एन ओ G H P Q. So there is a uniform shift. There is no random or varying shift. In the same way, you can calculate the sequence. Right or not? Yes, sir. Sure. Good. Yes, sir. Very good. Very good. Very good. Next, again, coded language. गुड. किसी ने बोल दिया अल्फा इज द आंसर, वी आर एन पी. वेरी गुड. सो यू कैन सी फॉरवर्ड बैकवर्ड. सो इसका फॉर्मेट हो जाएगा वी आर एन पी विच इज अल्फा. वेरी सुंदर, वेरी वेरी सुंदर. सीक्रेटली इज टू ओपनली एज साइलेंटली इज टू. तो यहां वो आपकी इंग्लिश की नॉलेज चेक कर रहा है कि भैया आपको ऑपोजिट आते हैं कि नहीं. एंटोनिम्स आर द एक्चुअल वर्ड्स. ओके, तो चुपचाप करना यानी नहीं, नहीं खुले में करना. और इधर पे विल बी क्लियर, आवाज मचाओ, शोर एकदम, जैसे एग्जामिनेशन में चीटिंग है ना. बोल रहा है दोस्त, चुपचाप कर ले भाई, चुपचाप कर ले. लेकिन नहीं, हमें तो शोर मचाना है. Pen is to poet as a needle is to, ay hai, sundar, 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 sundar. Poet is a noun, so tailor, noun aega. Mere class chal rahi hai. Sure. Next, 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 next. Fir English ka knowledge is to humiliated as frightened is to. Terrified, भयभीत हो जाना, right or not? Yeah, good, good, शाबाश. It's straight knowledge of English, nothing else. Sir, what is the meaning of shore? Yes, again English language, again English language. People are answering delta. क्यों भाई? सर क्योंकि प्राइड का जो बोलते हैं ग्रुप को बोलते हैं लायन के, तो शोर बोलते हैं फिश के ग्रुप को. बहुत ज्यादा सुंदर, मजा ही आ गया मेरे को, बहुत ज्यादा मजा आ गया. द कलेक्टिव नाउन इज यस. अगेन सी, दुनियादारी का ज्ञान.
If you have the knowledge of English language, congratulations. This question was for that. Clear? अगर कोई अपना बंदा है दोस्त जिसको इंग्लिश में ज्यादा मजा नहीं आता और एटलीस्ट चोल का मीनिंग नहीं पता, तो उसका लॉजिक कहेगा सुनो यार ये तो जानवर नहीं होता, ये भी लॉयल तो एनिमल है, तो फिश भी एनिमल हो गए। तेरा है आंसर लाइक ठीक है। चलो नेक्स्ट केयर कॉन्शियस होस्टफुल इज टू सर किसी के घर से बैकग्राउंड प्लीज प्लीज एवरीवन म्यूट। सर आपको आवाज ही नहीं सुनाई। हेलो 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 चेक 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 1 2 5 7 यस सर आ रही है। या ओके गुड। सो यस केयरफुल इज टू कॉशियस एज बोस्टफुल इज टू एरोगेंट। क्लियर? नॉट जॉयफुल। सर बोस्टफुल का मतलब बताओ ना। अरे बहुत अपने मुंह मियां मिट्टू बहुत ही ज्यादा। ओके सर। Answer cautious meaning? Cautious means alert. Be sir, boastful का meaning cautious but sir, careful, careful and cautious both. हाँ देखो सुनो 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 cautious रहने के लिए carefulness की जरूरत होती है, आया ना? Right? With care comes caution. Yes or no? ऐसे ही विथ बोस्टफुलनेस। सी एक सेल्फ रिस्पेक्ट होना इज अ डिफरेंट सिनेरियो। सिरी सो जाओ मत जाओ। बोस्टफुल का मतलब सिरी को हटाओ ना। सो प्लीज स्लीप प्लीज स्लीप। इसके अलग नखरे हैं। ठीक। सो बैक टू एजेंडा। सी बेटा बोस्टफुल जो होना होता है ना, देखो एक होता है सेल्फ अप्रेजल। सेल्फ अप्रेजल का मतलब क्या होता है कि हाँ मैं कर सकता हूं, मैंने ये सब खेला है, हाँ सर आई हैव बीन देयर, आई हैव प्लेड अ गुड मैच ऑफ बास्केटबॉल, आई डू दैट राइट। और दूसरा अबे बास्केटबॉल अबे मैं देख लूंगा बे ये राइट। दिखावा करना बिना किए फेकना इज रॉन्ग। बोस्टफुल इज जबरदस्ती, मतलब नहीं पूछा भाई ठीक है वही तो दिखावा करना राइट। सो arrogance, got it? शो मतलब इट्स लाइक हम ही हम है। यस क्लियर? ओके मेटाफर इज सिंबल। सो पेंटामीटर पोएम रिदम मेलोडी न्यूएंस सॉन्ग स्लैंग यूसेज एनालॉजी कंपैरिजन। पांच ऑप्शन है तो थोड़ा थोड़ा दुनिया का ज्ञान रिक्वायर्ड। मेटाफर मतलब देखो इंग्लिश में यूज करते हैं है ना, हिंदी में जिसे हम उपमा अलंकार कहते हैं उसे इंग्लिश में हम मेटाफर कहते हैं, है ना? आप हिंदी भी पढ़ाते? नहीं मेरे को, मैं हिंदी बोलता हूं था, तो मेरे को थोड़ा पोएम वगैरह में इंटरेस्ट एज ए स्टूडेंट। यार सिलेबस में था संधि विच्छेद कारक चिन्ह एंड ऑल दैट राइट। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से मान संबोधन भूल गया। इसके आगे आ सर संबोधन काके की रारे अधिकरण हे ओ अरे ऐसे कर रहे ऐसा कुछ है ना अधिकरण में यस सर सही है। पर
अधिकरण इज मे पर हे ओ आर ए क्या है तो कविताओं में हम वेरी सुंदर दिया एब्सोल्युटली करेक्ट अच्छा ओके ओके सॉरी गुड श्योर तो एनालॉजी का कंपैरिजन जा रहा है बाकी किसी का कन्वर्जन नहीं हो रहा है ठीक है श्योर यस सर फाइन मेटाफर का एग्जांपल देंगे एक इंग्लिश में एक हिंदी में क्विकली दे अरे कहाँ यू गाइस आर इन नाइन्थ ग्रेड राइट व्हाट ऑल यू हैव इन योर हिंदी बुक You might have a Gadya Khand and a Padya Khand, right? Yes, sir. So what is there in Padya Khand? Sir, वहाँ पे poems और अलग अलग रचनात्मक कथाओं के बारे में बात की जाती है. Okay, those who have taken Sanskrit. Okay, Sanskrit. Do you guys have Padya Khand as well in Sanskrit as well? Like Sanskrit no. beyond shlokas, what you study? Is there any other literature created in Sanskrit or is just the grammatical? Yes, sir. और क्या होता है संस्कृत में भूल गया एकदम वॉश्ड द स्नो इज अ व्हाइट ब्लैंकेट कह सकते हैं मेटाफर पोएटिक नहीं है ना बच्चे तो मजा नहीं आया उतना लेकिन ठीक है फाइन चलो एनीवे क्लियर चलो लेट्स नॉट गेट डिस्ट्रैक्टेड हमने आज का टॉपिक तो शुरू ही नहीं किया है 44 इज ऑलरेडी देयर नेक्स्ट कंडक्टर फॉर ऑर्केस्ट्रा देन तो अल्फा नहीं आएगा ब्रावो नहीं आएगा डेल्टा आएगा डेल्टा एग्जैक्टली वेरी गुड डेल्टा ओके व्हाट इज द कंडक्टर तो आपने देखा होगा ऑर्केस्ट्रा शोज अगर आप देखते हैं ठीक है तो वो आगे खड़े एक अंकल ना हाथ में छोटू सी डंडी लेके ऐसे ऊपर नीचे हाथ yes, sir. ठीक है कंडक्टर yes. कहते हैं क्लियर सो फाइन सो इट्स एन इम्पोर्टेंट थिंग हम लोगों को समझ में नहीं आएगा कि वो करता क्या है बंदा क्योंकि तो प्रैक्टिस करके आए हैं कंडक्टर क्या होता है रिपीट रिया सर ऑर्केस्ट्रा में कंडक्टर क्या होता है वो आगे खड़े रहते ना एक अंकल ऐसे हाथ ऊपर है टू वो पर्सन जो डायरेक्टर पहन के छोटू सी डंडी लेके मारेंगे उससे किसी को लगेगी भी नहीं उसके हाथ में इतना बड़ा तानपुरा मार देगा ढक्कन बट ओके नहीं देखा जिसने कंडक्टर को नहीं देखा तो आप इधर आइए ठीक है और यहाँ पे आपको दिखाई देगा देखो मैं फिजिक्स वाला हूँ तो आपको मेरी सर्च दिख रही होगी सर एन ऑर्केस्ट्रा होगा सर आ गया सर ओवॉइड है ये देखो ये भाई साहब जो आगे खड़े होके खुश हो रहे हैं ना जबरदस्ती खुश हो रहा है ये सर यही कंडक्टर है ठीक है जी सर अंडरस्टैंड सर ये तो सिंफनी 5 बजा रहे हैं नहीं बजा नहीं रहे ये तो हवा में है अरे नहीं जो बता रहा हूं ऑर्केस्ट्रा में जो बज रहा है हां ठीक है yes, sir. All these people, right? they are happy just because of nothing. Clear? So? ये देखिए ये जो चल के आ रहे हैं अंकल सर वो टीचर anyway, चलो back to agenda. Sir, they are happy because they are seen as the leader. Good. ये आपने substitute करके answer दे दिया तो एक टीम के लीडर को हम क्या कहते हैं स्किपर ओके कैप्टन
Mahindra Singh Dhoni, the skipper, right? Sir. Sure? Yes, sir. Clear? Sir. And that's why delta will be the answer. Yes, bache, koi kuch bolne ki koshish kar raha hai. Boliye, please. Yes, sir. I have a doubt. Can you explain what is thrasher? What is the meaning of thrasher? So, beta, sir, wo threshing ke liye use karte hain. Ko chaap se wo ek machine hoti hai. Haan. Sir, wo usko use for threshing. Sir, threshing ke liye kaam. Yes, sir. बहुत बढ़िया. तो हम लोग एक्चुअली मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के एरिया में गांव वाले लोग उसको थ्रेशर बोलते हैं और शाबी नहीं बोलते, थ्रेसर बोलते हैं. ठीक है, क्लियर? तो क्या इसका यही मीनिंग है? बोलो. यस ना, थ्रेशर और हे. देखो क्या हो रहा है यहां पर, देयर इज अ रिलेशन. So if you know the meaning of hay, you will get the meaning of thresher. See, अगर मुझे कोई word conductor अलग से लिख के देगा तो मैं तो physics वाला हूँ भाई, मेरे को सबसे पहले तो समझ में आएगा क्या, okay, तार, metal, फिर थोड़ी देर बाद bus में travel किया हूँ as a kid, तो ओह city वाले भैया, मेरे दिमाग में orchestra का relation बजना ही नहीं है. Yes sir, हमें भी यही लगा था पहले. Yes sir. तो आई गॉट अ क्लिक कि अच्छा हाँ वो एक मौसा जी खड़े रहते हैं आगे, राइट और नॉट? फाइन, यस, क्लियर, ओके सर. सो द सेकंड वर्ड इज गिविंग यू, सो विद थ्रैशर देयर आर डिफरेंट थिंग्स, एनीथिंग व्हिच थ्रोस एक्चुअली, अंडरस्टैंड दैट, क्लियर? जैसे मैं बिल्कुल एकदम लेजिट वर्ड बताता हूँ, पीटी टीचर ग्राउंड में एथलीट्स को एकदम बहुत बुरी तरीके से डांट देता है ना कि तुम गधे हो सकते. Yes or no? That is also called thrashing. Sure. So at that point, the PD teacher is also a thrasher. But it's side. At that point, that A shift to E. Yeah, because hey लिखा हुआ है तो मेरे दिमाग में क्लिक करेगा, नहीं भाई भूसे का ढेर है, यहाँ एक मशीन रखी हुई है जिसमें एक पंखा है, यहाँ से ये सब इकट्ठा होता है यहाँ. Yes or no? Clear? Yes. Very, very good. And it has got nothing to do with conductor and orchestra. Yes or no? Yeah? Yes, sir. And that's why delta, the skipper, is the right answer. Badiya. Aram se. Next question. Interest magnify hoke obsession ban jata hai. To, aur kya hai? बड़ी अच्छे इंग्लिश के क्वेश्चन है ये एक्चुअली. द ड्रीम फैंटेसी. हाँ, किसी ने ई बोला, हाईलाइट इंडिकेशन. नहीं, ओके, क्यों मैं बताता हूं, सुनो ध्यान से. इट हैज गॉट समथिंग टू डू विथ ब्रेन. ओके, पॉसिबल आंसर्स आर दिस. क्लियर? रॉन्ग, बिकॉज इट्स अ नेक्स्ट, इट्स अ उल्टा. सैडनेस कन्वर्ट्स टू वीपिंग. वीपिंग, रो लिए इसलिए दुखी है. नहीं बे, दुखी थे इसलिए रोते हैं. यस और नो? सो यस, सो यू आर लाइक ब्रावो इज रॉन्ग. ड्रीम कैन बिकम फैंटेसी. प्लान कैन बिकम नेगेशन. उल्टा हो गया. आपने प्लान बिकम्स एन एक्शन पॉसिबिलिटी थी. क्लियर? प्लान बिकम्स नेगेशन, वो कैंसिल हो गया. हाईलाइट बिकम इंडिकेशन. नहीं यार, मजा नहीं आया, बिकॉज अगर मैं किसी चीज को हाईलाइट करता हूं तो मैं इंडिकेट करता हूं. दे आर नॉट मैग्निफाइड वर्जन्स, दे आर इक्वल वर्जन्स. क्लियर? नाउ हियर, श्योर, फाइन. ड्रीम प्लान और नेगेशन समझ नहीं आया. ड्रीम बिकम्स फैंटेसी इज द मोस्ट करेक्ट, बिकॉज दैट्स द बेस्ट फॉर्मेट ऑफ मैग्निफिकेशन. किसी को कुछ समझ में नहीं आया था? क्या समझ में नहीं आया, फिर से बोलो बेटा. सर, आपने प्लान और नेगेशन को क्यों हटा दिया? सोचो, प्लान के बाद नेगेशन का क्या मतलब होता है, बताओ. सर, वो नेगेटिव बन रहा है. सर, वो तो प्लान को क्रिएट करते समय होता है. सर, नेगेशन मतलब तो नेगेटिव फेल हो जाना. सर, नेगेटिव के सर प्लान फेल आना नेगेटिव. वो मैग्निफिकेशन नहीं है, वो श्रिंकिंग है, राइट और नॉट? डिमिनिश करना होता है. प्लान ऑब्सेशन का मतलब क्या होता है? रिपीट.
सर ऑब्सेशन का मतलब? ऑब्सेशन का मतलब होता है पागलपन, एक शौक जब आपका पागलपन बन जाए। आई एम, मुझे बहुत मजा आता है फुल्की खाने में, लेकिन अब फुल्की के बिना जिंदा ही नहीं रह सकता, ये गलत है ना सर? मतलब जुनून? नॉट जुनून, इज एनीवे थोड़ा सा पॉजिटिव वर्ड। ओके, जुनून इज स्टिल अ पॉजिटिव वर्ड व्हेन इट, यस, व्हेन इट टेंड्स टू अ वर्ड इन हिंदी कॉल्ड एज सनक, यस और नो? That's yes, sir. Yes, sir. When junoon blends with sanak, it's obsession. Clear? Fine? Good, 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 good. Yes, sir. अब ये देखो, अगर आपको दूसरा वर्ड, उसका आंसर क्या होगा फिर? किसका? इसका आंसर we have done already. Dream becomes fantasies. Clear? Sir, mood और feeling क्यों नहीं होगा? क्योंकि मूड एंड फीलिंग आर काइंड ऑफ एट पार, एनहांस्ड वर्जन नहीं है फीलिंग मूड का। क्लियर? फाइन, एंड दे आर एक्चुअली, मूड एंड फीलिंग आर नॉट मच रिलेटेड। फाइन, गुड। तो हम बात कर रहे थे भैया, साउंड से क्या बन जाएगा? अच्छा, ओके, तो लोग आगे गए। टेस्ट से स्टाइल बन सकता है, टच से मसाज बन सकता है, स्मेल से स्टेंच बन सकता है। मुझे ज्यादा स्मेल से स्टेंच होगा। हाँ, साउंड मतलब नॉइज होता है, तो सर स्मेल मतलब स्टेंच। यहाँ पे फिर से वही बात, जैसे यहाँ पे ना ऑब्सेशन वॉज टूवर्ड अ नेगेटिविटी, हेयर इज द सेम थिंग, द कैकफनी दैट इज स्टेंच भी नेगेटिव है ना। हाँ वही, इसलिए स्टेंच जा रहा है। मैंने भी तो ये बोला कि चार्ली जा रहा है, ठीक है। दो साइड का पेनोरमा भी बन सकता है, बट पेनोरमा इज अ पॉजिटिव साइड। क्लियर? एग्जैक्टली, ये पॉजिटिविटी को जाता है, ये नेगेटिविटी को जाता है, ये भी नेगेटिविटी को जाता है। दैट्स व्हाई स्मेल एंड स्टेंच विल बी मोर रिलेटेड। यस बच्चे, कुड यू प्लीज टेल द मीनिंग ऑफ कैकोफोनी? ओके, सो बच्चे व्हाट हैपेंस ना, देखो यहाँ लता मंगेशकर जी गा रही हैं, ठीक है, साइड में किसी ने नेहा कक्कड़ को चालू कर दिया। कुछ लोगों को ये पसंद है, कुछ लोगों को ये पसंद है, अरे दोनों एक साथ गाए किसी को पसंद नहीं है, उन दोनों को खुद नहीं पसंद आएगा। सो व्हेन मल्टीपल साउंड मिक्स अप, दे क्रिएट एन अनप्लेजेंट सिनेरियो, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड कैकोफोनी। क्लियर? यस, वेरी गुड, गुड, आगे बढ़ेंगे। अगेन नॉलेज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, सर फ्रॉड मतलब सर वो पाम के पत्ते, पत्ते यही, yes. यही तो है, पत्ते पत्ते। झाड़ू बनती है अपने लाइक इन सेंट्रल इंडिया, यू माइट हैव स्पेशली यार छत्तीसगढ़ तो काफी एक्सपोर्ट करता है झाड़ू, राइट? अच्छा जान, गुड। सो क्विल ब्लेड, एवरग्रीन, नई स्केल, टस्क ब्लेड, ना ना नहीं, क्या टस्क एलिगेटर ई हो सकता था? ओके, ई और ए में थोड़ा सा ब्लेड ऑफ वन कहां से सर? मेरे हिसाब से ए होना चाहिए, फन से ब्लेड बनती है, आपको अंडरस्टैंड दैट पाम ट्री में फ्रॉन्ड्स होते हैं, so it's like porcupine tree mein quill hota hai, clear? Blade is not a part of fern. Yeah, got it, got it, got it, got it, got it, got it. Ha bache,
सर कैन यू प्लीज स्पेल द मीनिंग ऑफ फ्रेंड फ्रेंड मैं दिखा दूं देखो क्या होता है जो पत्ते होते हैं ना अपने खजूर का पेड़ देखा होगा आपने खजूर राइट तो फ्रेंड मींस स्टेंच व्हिच ये ऊपर स्टेंच यस सर हां तो बेटा देखो बहुत सारे स्मेल्स को मिलके एक बहुत ही आती है राइट अजीब सा इट्स लाइक अनप्रेडिक्टेबल क्लियर कि ये कहां से आ रही है लेकिन बहुत ही अनप्लेजेंट स्मेल है यू कैन नॉट से कि ये किस चीज की स्मेल है राइट डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट अनप्लेजेंटनेस बट व्हेन मल्टीपल स्मेल्स कंबाइंड ओके टू मेक वन थिंग स्मेल अनप्लेजेंट That's called stench. हम लोग गंध बोलते हैं या बदबू इज नॉट अ बदबू विल गो एज अ प्रॉपर वर्ड इन हिंदी एक्चुअली बिकॉज बदबू इज नॉट आइडेंटिफाइबल जिससे इरिटेशन होने लगे या इरिटेटिंग है किसका है नहीं पता यार लेकिन बहुत अजीब सा स्मेल आ रहा है देखो मोक्ष का माइक ऑन था मैंने म्यूट कर दिया अभी ठीक है यस बढ़िया सो गाइस फाइनली इट्स 8:58 एनीवे वी आर येट टू स्टार्ट अवर सीन ओके आई हैड क्लासिफाइड द नॉलेज ऑफ दिस नॉन वर्बल थिंगी ओके इन डिफरेंट पैचेस कि किस किस टाइप के क्वेश्चन होते हैं टाइम इज अप नॉट एट ऑल अ प्रॉब्लम फाइन So, okay, we'll be meeting on Tuesday, either me or Rohit. Tomorrow we are not meeting, but Saturday you have your exam. Just for an announcement's sake, your exam will get triggered exactly at 8. Do not get panic. Last time, aap log thode chintit ho gaye the, mujhe dikha tha chats mein. Theek hai? Chintit nahi hona. 8:05 tak agar paper nahi dikhe, to chinta ka vishay hai. Theek hai? 8 baje tak paper na dikhe, to chinta ka vishay नहीं है गॉट इट एवरीवन श्योर यस सर क्योंकि सर बहुत सारे सर टाइम टेबल ऑफ नेक्स्ट वीक वो संडे को आएगा जैसे इस बार आया था सर टुमारो व्हाई विल नॉट मीट टुमारो व्हाई विल नॉट मीट बिकॉज़ देयर इज एन एग्जाम ठीक है उसको मैंने पहले अनाउंस कर दिया है ना एक अनाउंसमेंट हो चुका है सर एक्चुअली वी हैव आवर एग्जाम्स आफ्टर ऑन द टॉपिक ऑफ वर्बल एनालॉजी ओनली आयुष्मान टुडेज डीपीपी आई राइट वन डीपीपी आई हैव टू गिव यू ऑन यूनिट डिजिट्स ओके एंड वन डीपीपी विल बी देयर ऑन एनालॉजी वर्बल नॉट ऑन नॉन वर्बल ओके आराम से अपना नाम बोल दिया करो आवाज से पहले तो सो दैट इफ आई हैव टू रीकॉल यू क्लियर वी विल डू द रीकॉल वी आर ऑल आस्किंग कि सर व्हेन हम लोग का एग्जाम चलते रहेंगे सर उस समय भी क्लासेस चलेंगी क्या वी हैव टू वी आर येट टू डिसाइड ठीक है फिर से वही बात मेरा मी एज अ स्टूडेंट वुड हैव नॉट बीन बॉदर्ड अबाउट इट तो मैं बड़ा चिल टाइप का स्टूडेंट था बच्चे तो आई वुड एक्चुअली लाइक इट टू बी लाइक दैट चिल रहो यार यस क्लियर यस शो है ना यस देख अरे तुमको शेड्यूल मिल जाएगा बता दिया जाएगा सुबह 8 बजे उठ के बैठना है या नहीं इसके अलावा तो क्या कर सकते हो मान लो किसी ने बोल दिया 7 बजे से उठना है तो विल यू गाइस क्रिएट अ रिवोल्ट नो सर नो सर बैठ जाओगे ना 7 बजे उठ के क्या होगा अंटिल अनलेस यू नो कि कल स्कूल खुलेगा सोचा मत करोगे कि टाइम टेबल में क्या होगा एक दूसरा एग्जामिनेशन पेपर इजी आएगा कि डिफिकल्ट नहीं सोचने से मतलब है तैयारी करने से मतलब है ना मुझे राइट भाई आज रात को सर्दी पड़ेगी या नहीं तो मुझे पता है कि इट्स अ मंथ ऑफ जनवरी एंड फरवरी गोइंग ऑन तो एक ब्लैंकेट रख के सोता हूं सिंपल
पड़ेगी तो ओढ़ लेंगे, नहीं पड़ेगी तो नहीं ओढ़ेंगे, सिंपल, राइट और नॉट? देखो, ऑल ऑफ यू आर अवेयर अबाउट टर्म्स लाइक रैम, रैंडम एसेस मेमोरी, यस और नो? यस सर। अपनी रैम में ना कम फाइल खोल के रखा करो तो प्रोसेसिंग तेज होगी, समझ में आया? Yes, ठीक है, एक साथ मल्टीपल टैब्स जब खोल लेते हैं तो प्रोसेसिंग स्लो हो जाती है, राइट? मत खोला करो रैम, रैम में पॉपअप्स आते हैं, ये पॉपअप है उसको क्लोज कर दो यार, हटा अभी, रहने दो यार, ठीक? सो जैसे शाम हो जाए तो सोचना बंद कर दिया करो, पढ़ाई कर रहा है, अभी खेलने का टाइम है यार, अभी खेलते हैं, पढ़ाई देखी जाएगी, क्लियर? सो तो बी रिलैक्स, बी पॉजिटिव, मस्त एंजॉय करो, यू विल नेवर गेट any single day, okay? Shaw? Yes. Understand? Yes. बहुत एक अच्छा लाइन है. Yes. Anyone sir. Who has not watched End Games, Avengers End Game? क्या सर? Sir watched. सब देखें. Sir देखा. The whole India has watched that. सबने देखा. Very good. Avengers End Game में Tony Stark के पापा जी ने एक लाइन बोली है. That. हाँ सर. क्या बोली है बताओ? Yes. Sir. That no amount of money can never buy, can ever buy a second. Got it? Yes, sir. कितना भी पैसा लगा दो, एक बीता हुआ क्षण आप खरीद नहीं सकते. So please understand. ठीक है? ज़्यादा stress लेने से कोई मतलब नहीं है. Serious रहना और sincere रहना दो अलग-अलग बेटे शब्द हैं. Sincere रहो, serious होने की ज़रूरत नहीं है. Got it? Yes, sir. Sure? Yes, sir. Buddy. Best of luck, guys. Best of Thank luck. You, sir. Good day, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Take care. Take care. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Stay safe. Thank you, sir. Bye, sir.